अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस टाइम मैं मिनी कटोरा लेक पर पहुंच गया हूं और यहाँ पे मेरे साथ एक ड्रेस मिला हुआ है। ये बनू से आया हुआ है। भाई आपका क्या नाम है? नजीबुल्ला भाई जो है ये बनू से आया हुआ है से हम बहुत दूर और से आए। काफ़ी ज़्यादा ये तक भी गया है यहाँ पे आने तक, क्योंकि पहली दफ़ा जो आता है इसको लिए बहुत मुश्किलात होती हैं। तो भाई आप यहाँ तक कितने टाइम में पहुँच गए? टाइम तो थोड़ा लग गया है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जो है ना आदमी पहुंच जाता है। पहाड़ी इलाका है, इसमें रास्ते थोड़ा मतलब ये है कि कुछ घोड़ों से क्रॉस करना पड़ेगा, कुछ पैदल से क्रॉस करना पड़ेगा। बिल्कुल जी। लेकिन ये है कि कुदरत के नज़ारे जो है ना आदमी देख सकते हैं। वो सर ने बगैर जो है ना किसी टेक्नीशियन के, किसी इंजीनियर के ये देखो ये झील बने हुए हैं, इसमें ना कोई इंजीनियर ने काम किया हुआ है, ये बस अल्लाह की कुदरत से ये बने हुए हैं। माशाल्लाह खूबसूरत इलाका है KPK में, और भी आगे है, मतलब आगे खूबसूरत इलाके और भी है। बिल्कुल जी। लेकिन हमारा इधर अभी स्टे 1-2 घंटे, फिर आगे जाएंगे। फिर आगे इंशाल्लाह हम आगे कटोरा लेक पे जाएंगे। इंशाल्लाह। तो जब भी आए यहाँ पर इस टाइम मौसम बहुत अच्छा है, काफ़ी ज़्यादा ग्लेशियर भी है और मौसम बहुत ठंडा है। जो भी गर्मी से तंगे तो आप लोग यहाँ का विज़िट करें कुमराट से। इस टाइम बेहतरीन जगह जो है वो ये जगह है मिनी कटोरा लेक का जाज मांडला। इस टाइम कुमराट से भी बेहतर जगह है, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी सर्दी भी है। तो भाई आपका मतलब है कि आपने जितना रास्ता मतलब पैदल लगाया है, तो वो जो आपने ये नज़ारे देखे वो सारा थकान आपका दूर हो गया है। बिल्कुल हकीकत बात है कि आदमी का थकावट दूर हो जाता है, और रास्ते का भी इतना मुश्किल नहीं है। फर्ज किया घोड़े हैं, गद्दे हैं, फर्ज किया आदमी अगर थोड़ा कमज़ोर है, चल नहीं सकता है, उसके लिए लोकल घोड़े जो है ना मिलते हैं, वो आसानी के साथ आपको इस जगह पे पहुंचा सकते हैं। बेशक जी, बेशक। अच्छा भाई आप कहाँ से आए? ये श्रीनगर से। अच्छा ये श्रीनगर से आए हुए हैं। भाई कोई मुश्किलात आई है रास्ते में? यार थोड़ा मुश्किलात सड़क की वजह से आते हैं। हाँ यहाँ पे बस सड़क का मसला है, आपने पैदल आना है यहाँ बहुत ज्यादा है, सड़क इतना नहीं है, बस उस ट्रिप का काबिल नहीं है। पे। बिल्कुल, बस आपने ट्रैकिंग करनी है या यहाँ पे पैदल और आना ये कुदरत का नज़ारा बहुत खूबसूरत है माशाल्लाह। है। बेशक जी। आप इस टाइम ये पीछे देख सकते हैं, यहाँ पर भी ग्लेशियर बना हुआ है और ये आप लेक के नज़ारा देख सकते हैं। बर्फबारी मिनी कटोरा लेक है, अभी यहाँ पर भी काफ़ी ग्लेशियर पड़े हुए हैं। तो इंशाल्लाह अभी थोड़ी देर बाद हम आगे जाएंगे, फिर आगे वीडियो में हमारी मुलाकात होगी। इंशाल्लाह।